اللهم صل على علي ابن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النبي وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرايا الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة ذاكية متواصلة متواترة مترادفة كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك. أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي وحجتك على من فوق الأرض من تحت الثرى الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك. حمد و ثنا سپاس و ستائش اس خدائے وحدہ لا شریک کی کہ جس نے انسان کو عقل و خرد جیسی طاقت و توانائی سے نوازا اور اس میں افہام و تفہیم کی صلاحیت ودیت کر کے اسے تمام مخلوقات پر برتری عطا کی. درود و سلام ہو کاروان بشریت کے سربراہ پرچم داران فضیلت و عدالت پر، بالخصوص درود و سلام ہو شہزادی کونین، مادر حسنین، بنیان گزار کاخ شرافت و حریت، آئینہ اصل حقیقت جناب زہرا سلام اللہ علیہ کی ذات پر. درود و سلام ہو میرے مہربان امام، میرے رعوف امام، امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام کی ذات پر. درود و سلام ہو تمام شہدائے اسلام، بالخصوص شہدائے کربلا کہ جنہوں نے اپنا پاکیزہ لہو دے کر بنیاد اسلام کو مزید پختہ و مضبوط بنایا. ہم بارگاہ امام رضا علیہ السلام سے پروگرام بزم شمس و شموس لے کر آپ تمام ناظرین کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. بارگاہ امام رضا علیہ السلام سے چونکہ شب وفات حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا ہے، پروگرام لے کر آپ تمام ناظرین کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. بارگاہ امام رضا علیہ السلام میں دعا گو ہیں آپ تمام ناظرین کے لیے، وہ تمام چینلز جو ہمارے پروگرام کا حصہ رہتے ہیں اور ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں اور یہ پروگرام اپنے چینل سے نشر کرتے ہیں، ان سب کے لیے بارگاہ امام رضا علیہ السلام میں دعا گو ہیں. وہ تمام ناظرین جو کمنٹ کے ذریعے التماس دعا کا کہتے ہیں اور ہمارے پروگرام سے مسلسل جڑے رہتے ہیں، ان سب کے لیے بارگاہ امام رضا علیہ السلام میں نائب زیارہ اور دعا گو ہیں. چونکہ شب وفات حضرت خدیجہ ہے، ہم چاہیں گے کہ اس پروگرام کا آغاز رسول اللہ کے ذکر سے کیا جائے، تو نعت رسول مقبول پیش کرنے کے لیے ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں. بہترین آواز کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے اور ہمیشہ ہمارے پروگرام کا حصہ بنتے رہتے ہیں، جناب سید محمد موسوی صاحب. میں گزارش کروں گا کہ بارگاہ امام رضا علیہ السلام سے نعت کے کچھ اشعار ہمارے ناظرین کی سماعتوں کی نظر فرمائیں. تو ایک مشہور زمانہ نعت شمس بھائی، بسم اللہ، اس کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر. عشق کے رنگ میں رنگ جائے جب افکار تو کھلتے ہیں غلاموں پہ وہ اسرار کہ رہتے ہیں وہ توصیف و ثنائے شہ ابرار میں ہر لحظہ گوہر بار. عشق کے رنگ میں رنگ جائے جب افکار تو کھلتے ہیں غلاموں پہ وہ اسرار کہ رہتے ہیں وہ توصیف و ثنائے شہ ابرار میں ہر لحظہ گوہر بار. ورنہ وہ سید عالی نسبی، ہاں وہی امی لقبی، ہاشمی او مطلبی او عربی او قرشی او مدنی، اور کہاں ہم سے گنہگار. ورنہ وہ سید عالی نسبی، ہاں وہی امی لقبی، ہاشمی او مطلبی او عربی او قرشی او مدنی، اور کہاں ہم سے گنہگار. عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار، اور آرزو یہ ہے کہ ہو قلب معطر و مطہر و منور و مصفی و مجلی، در اعلی جو نظر آئے کہیں جلوائے روئے شہ ابرار.
आरज़ू ये है कि हो कल्ब मुअत्तर वो मुताहर वो मुनव्वर वो मुसफ़ा वो मुजल्ला दूरे आला जो नजर आए कहीं जलवा रूए शहे अबरार जिनके कदमों की चमक चांद सितारों में नजर आए जिधर से वो गुजर जाए वही राह चमक जाए दमक जाए महक जाए बने रौनक गुलजार जिनके कदमों की चमक चांद सितारों में नजर आए जिधर से वो गुजर जाए वही राह चमक जाए दमक जाए महक जाए बने रौनक गुलजार इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार वरफ़ना लक ज़िक्रक वरफ़ना लक ज़िक्रक वरफ़ना लक ज़िक्रक वरफ़ना लक ज़िक्रक وأحسن منك لم ترى قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك طالع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله داع ورفعنا لك ذكرك سبحان الله سبحان الله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك کی سکایت توصیف کی توصیف میں تضمین میں توضیح میں تفسیر میں تشریح میں ہر عہد کی شامل ہے زبان لب حسان و رواحا و لب فاطمہ زہرا و علی عابد بیمار و بسیری دہن عرفی و جامی لب سعدی و رضا سب سرشار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار اور ادیب اب یوں ہی الفاظ کے انبار میں ہم ڈوبتے رہ جائیں مگر حق ثنا گوئی ادا پھر بھی نہ کر پائے یہ جذبات و زبان و قلم و فکر و خیال اے ادیب اب یوں ہی الفاظ کے انبار میں ہم ڈوبتے رہ جائیں مگر حق ثنا گوئی ادا پھر بھی نہ کر پائے یہ جذبات و زبان و قلم و فکر و خیال ان کی مدحت تو ملائک کا وظیفہ ہے عبادت کا سلیقہ ہے یہ خالق کا پسندیدہ ہے قرآن کا ہے اس میں شعار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار اور عشق کے رنگ میں رنگ جائے مہاجر ہو کے پختون و بلوچی ہو کے پنجابی کے گجراتی کے میمن ہو کے ہندی ہو کے سندھی کس خطے کی قبیلے کی زبان اس سے نہیں کوئی سروکار جامع عشق محمد جو پہن لیتا ہے ہر خار کو وہ پھول بنا لیتا ہے دنیا کو جھکا لیتا ہے کرتا ہے زمانے کو محبت کا شکار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم ماشاءاللہ جزاک اللہ بہترین اشعار بہترین نعتیہ اشعار واقعا لکھنے والے نے جس طریقے سے لکھنے کا حق ادا کیا ہے آپ نے پڑھ کر اسی طریقے سے پڑھنے کا حق ادا کیا مولا آپ کو سلامت لکھے بارگاہ امام رضا علیہ السلام میں دعا گو ہیں آپ کے لیے اور شکر گزار ہیں آپ کے کہ آپ نے ہماری گزارش کو قبول کیا اور ہمارے پروگرام کا حصہ بنے بہت شکریہ سلامت رہیں بہت شکریہ ہم ایک بار پھر تمام ناظرین کو بارگاہ امام رضا علیہ السلام میں خوش آمدید کہتے ہیں اور
چونکہ شب وفات حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا ہے، ایک بار پھر آپ تمام ناظرین کی خدمت میں تسلیت پیش کرتے ہیں، امام کی خدمت میں تسلیت پیش کرتے ہیں، تمام معصومین کی خدمت میں تسلیت پیش کرتے ہیں۔ چونکہ ہمارے پروگرام کا روٹین بھی یہی رہا ہے کہ ایک ایسی شخصیت کو ہم مدعو کرتے ہیں جس سے زیادہ ہماری عوام ہم استفادہ کر سکیں، اور آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ جو آج ہمارے مہمان ہیں پروگرام میں کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، اپنی ایک علمی شخصیت رکھتے ہیں، حجت الاسلام والمسلمین قبلہ مطلوب حسین محمدی صاحب قبلہ، اور بندہ حقیر بہت بڑا فین ایک قبلہ کا ہوں میں، اور بہت چاہتا ہوں قبلہ کو، قبلہ جہاں جاتے ہیں وہاں ایک علمی حصار بن جاتا ہے، بے تحاشا شاگرد قبلہ نے تربیت کیے، اور قم کی سرزمین پر استاد حوزہ ہیں، ایک بہت اپنا علمی معیار رکھنے والی شخصیت ہیں۔ قبلہ ہم آپ کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ بہت مہربانی، اللہ مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ صلوات اللہ علیہا آپ کے اوپر راضی رہیں۔ بہت شکریہ آغا۔ میں آغاز پروگرام میں چاہوں گا، میں بہت کم حائل رہوں گا ناظرین کے درمیان اور آپ کے درمیان، اور زیادہ سے زیادہ میں چاہوں گا کہ ہمارے ناظرین آپ سے استفادہ کریں۔ میں چاہوں گا جناب خدیجہ کی زندگی کا ایک مختصر سا اگر تعارف نامہ پیش کریں ہمارے ناظرین کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تبارک و تعالی ووجدک عائلا فاغنا۔ بی بی حضرت ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ صلوات اللہ علیہا، وہ عظیم الشان شخصیت ہیں کہ جن کے بارے میں آغاز سے ہی قرآن پڑھنا چاہیے۔ سبحان اللہ، بے شک۔ اور اس معظمہ کی عظمت واقعاً کوئی نہیں بیان کر سکتا سوائے خدا کے، بے شک بے شک، یا رسول خدا کے، بے شک، قرآن کے اور عطرت کے علاوہ یہ بی بی کہیں پہچانی ہی نہیں جاتی۔ کیا بات، سبحان اللہ۔ میں نے آپ کے سوال سے پہلے قرآن مجید کی آیت پڑھ کر بارگاہ بی بی میں خراج عقیدت پیش کیا ہے، سبحان اللہ، ورنہ تاریخ کے اعتبار سے نام نامی اس خاتون عظیم الشان کا ہے حضرت خدیجہ صلوات اللہ علیہا بنت خویلد۔ اور عجیب ہے، ایک نکتہ آج آپ کو بتاؤں اپنے ناظرین کو، یہ وہ معظمہ ہیں جن کی مادر گرامی کا نام بھی فاطمہ ہے، دختر کا نام بھی فاطمہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور کم متوجہ ہوتے ہیں لوگ، بے شک بے شک، کہ اس معظمہ کی والدہ گرامی کا نام بھی فاطمہ ہے۔ کیا کہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور بی بی کی ایک ہی بیٹی ہے، بے شک بے شک، اس کا نام بھی جناب فاطمہ سلام فاطمہ ہے۔ یہ ایک بہت بڑا نقطہ رکھتی ہے، بے شک۔ امید ہے ہمارے تمام ناظرین کے لیے یہ چیز باعث خدیجہ سے پہلے بھی فاطمہ ہو، خدیجہ کے بعد بھی فاطمہ ہو، بے شک، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو حضرت خدیجہ تو بس حقیقت فاطمیہ کا ایک در نایاب ہیں۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور حقیقت فاطمیہ ظہور نور جمال و جلال خدا ہے۔ واہ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور ظہور نور عظمت خدا ہے۔ تو اس میں جو درمیان میں یہ معظمہ ہیں بتانا چاہتی ہیں کہ میں مخفی رہوں تو بھی وہی جمال و جلال خدا ہوں، کیا بات ہے، کیا بات ہے، نور عظمت خدا ہوں، اگر مخفی رہیں تو خدیجہ ہیں، اور جمال و جلال و عظمت خدا ظاہر ہو کے آ جائیں تو فاطمہ تو ظاہر۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت میں اپنے ناظرین سے ایک گزارش بسم اللہ، کروں بسم اللہ، گا اکثر کہا کرتا ہوں کہ ایسی معظم شخصیات کو فقط تاریخ سے نہ پہچانے، کیا بات، تاریخ اس قابل ہی نہیں کہ ان شخصیات کا تعارف کروا سکے، بے شک بے شک، سبحان اللہ۔ تاریخ معرفت لینے کے لیے نہیں ہوتی ہے، بالکل، علم تاریخ معلومات لینے کے لیے ہوتی ہے، ایسا وہ جی، معلومات بھی جو ہم جمع کریں گے دیکھنا پڑے گا
कि कौन सी सच है और कौन सी बिल्कुल ऐसा ही झूठ है, है। बिल्कुल। लेकिन मारिफत हमने पीछे इन हस्तियों की खुदा से लेनी है, रसूल खुदा से और आइमा खुदा से। बेशक बेशक बेशक। ये हमेशा मेरे अजीम सामीन के जहन में रहना चाहिए, वो जो मारिफत की तलाश में रहते हैं, जो इल्म व दानिश के खाहां हैं और हमेशा वाकईयत की जुस्तजू में है, वो इल्म तारीख में नहीं मिलती। बेशक ऐसा, क्योंकि मुअर्रिख इससे ज़्यादा और कुछ कह ही नहीं सकता कि ये वाकया यूं हुआ, फुला ने देखा, फुला ने सुना, बस। इससे आगे तो उसको पता नहीं है। ये है कि तारीख बस एक निशानी है इब्तदाई, लेकिन मारिफत के लिए हमें कुरान और इतरत की खिदमत में जाना पड़ेगा। तो इस तमहीद के साथ बीबी का इस्म मुबारक मैंने अर्ज़ किया, वालिद बुज़ुर्गवार हज़रत खुवैलद और वालदा बुज़ुर्गवार जनाब फातिमा, जिस तरह बेटी भी आगे फातिमा। तो नुक्ता जो हज़रत के नसब में है वो ये है कि ये माँ और बाप के लिहाज से कुरैशी हैं, माँ और बाप के लिहाज से कुरैशी, दोनों लिहाज से कुरैशी हैं, और फिर दोनों जाकर हज़रत इस्माईल और हज़रत इब्राहीम की ज़ुर्रियत से हैं। ये ज़ुर्रियत इब्राहीम है और ज़ुर्रियत इस्माईल हैं, जैसे खुद आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ज़ुर्रियत इब्राहीम और ज़ुर्रियत इस्माईल हैं। क्या बात, सुभान अल्लाह। और अजीब है, जब इस दिवाज का वक्त आया बीबी खदीजा सल्लल्लाहु अलैहि के लिए, तो बीबी ने जहाँ पर अपने इंतखाब में कि मैंने आप आ हज़रत को इस दिवाज के लिए इंतखाब किया, जबकि अरब के बड़े बड़े लोग मेरी खासगारी के लिए आए हैं और तमाम को मैंने ठुकराया और आपके कदमों में आना चाहती हूँ, तो वो जो खसूसियात बताई हैं ना बीबी ने आ हज़रत की, उसमें एक खसूसियत ये फरमाती हैं कि हम तो एक ही नसब से हैं। सुभान अल्लाह, सुभान, क्या बात है। देखें, उसी में अपने नसब का भी तज़किरा फरमाया, कहा कि आप भी मिल्लत इब्राहिम से हैं, ज़ुर्रियत इब्राहिम से हैं, मैं भी ज़ुर्रियत इब्राहिम से हूँ। यानी नसब के लिहाज से ज़ुर्रियत और नस्ल इब्राहिम और इस्माईल, ज़ुर्रियत इब्राहिम और नस्ल इस्माईल, और हसब के लिहाज से मिल्लत इब्राहिम। सुभान अल्लाह, हसब के लिहाज से मिल्लत इब्राहिम। बीबी इब्तिदाही से मुवाहिदा थीं, इब्तिदाही से ताहिरा थीं, कि इंशाअल्लाह मैं आइंदा की गुफ्तगू में आपके लिए अर्ज़ करूँगा। ये इब्तिदाही तारुफ मेरी अर्ज से मेरे नाजरीन ने ये देख लिया होगा कि तारीख को भी मारिफत में ढालो, वरना सूखा ये नाम, ये वालिद, ये तो एक गैर मुस्लिम भी लिख देगा। बेशक ऐसा ही उसने भी लिखा, उसमें कौन सी बात है, और उसका मालूमात हासिल करने से कोई बात में इजाफा नहीं, मारिफत में, ईमान में इजाफा नहीं होता, उसको इस अंदाज में देखा जाए। माशाल्लाह, जज़ाकअल्लाह, बहुत शुक्रिया क़िबला। और ये वाकयन दिल ये चाहता है कि आप गुफ्तगू करते रहें और हम सुनते रहें, और मैं बिल्कुल हायल ना हूँ, हमारे नाज़रीन भी उम्मीद है इस्तेफादा कर रहे होंगे, और बहुत कम ऐसा होता है कि इस तरीके की गुफ्तगू, इल्मी गुफ्तगू सुनने को मिलती है और मार्फत भरी गुफ्तगू, हम सब फैज़याब हो रहे हैं। क़िबला, चूँकि आपने ज़िक्र किया और इतनी अज़मत जनाब खदीजा की बयान फरमाई, तो ज़ात वाजिब की नज़र में अल्लाह, और ये कुतुब आसमानी आया, इनमें भी जनाब खदीजा का ज़िक्र आया है। हाँ हाँ, क्या बात है। ये आपकी सवाल जो है, एक दफ़ा दिल में एक वज्द उठता है कि ये इतनी मुअज़्ज़मा हैं कि कुतुब आसमानी में से कोई किताब बीबी के ज़िक्र से खाली नहीं। वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तमाम इलाही किताबों में बीबी का तज़किरा है, और जहाँ पर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ख़त्मी मर्तबत का ज़िक्र हुआ है, साथ ही इस मुअज़्ज़मा का ज़िक्र। अजीब है ये, यानी यहाँ से ये पता, अब वही फिर वो मेरी तारीख वाली बात, यानी तारीख में हम अब देखते हैं कि ये बीबी मसलन फुला आमुल फील से 3 साल पहले तशरीफ़ लाई, जिस तरह मशहूर आमुल फील साल आमुल फील से 3 साल पहले तशरीफ़ लाई, और हिजरत से पहले बेसत के आखिरी, मसलन बेसत के आखिरी साल कबलल हिजरत जो है हज़रत शेब अबी तालिब में ऐसी वफात के जो शहादत
गुना है, बेशक शहादत के अंदाज में बीबी यहाँ से चली गई। अगर वक्त हुआ तो इंशाल्लाह मैं बीबी के उस शहादत के बारे में अर्ज करूँगा कि किस अंदाज में बीबी यहाँ इस दुनिया से गई। तो तारीख में तो इतना ही है, मेरा तवज्जो फरमाइएगा, यानी तारीख में तो वो यही कहेगा ना कि फलां दिन बीबी दुनिया पे तशरीफ लाई और 10 रमज़ानुल मुबारक को कबल अल हिजरत जो है वो बेसत के मसलन 13वें साल या 12वें साल दुनिया से चली गई, यही लिखेगा। लेकिन उधर हम देखते हैं कि बीबी का जिक्र तो तौरात में भी मिलता है, इंजील में भी मिलता है, हत्ता वो किताबें जिनको इन्होंने तहरीफ कर दिया, तहरीफ शुदा किताबों में अब भी मौजूद। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, यानी ये इतनी बड़ी सदाकत बीबी की जो छुपाए नहीं छुप नहीं सकती। और दूसरी बात, यानी वही नुक्ता जो अर्ज करना चाहता हूँ, मारिफत हमें वहां से मिलेगी, बेशक तारीख तो हमें ये नहीं बता सकती ना, तारीख तो नहीं बताएगी कि कुरान में कहाँ है, इंजील में कहाँ है, बेशक ऐसा ही ये तो हम खुदा के कलाम की तरफ जाएंगे, वही की बारगाह में झुकेंगे तो वहां से वही से हमें खदीजा भी मिलेगी। हमें अल्लाह के कलाम से बीबी खदीजा भी मिलेंगी, हमें कलाम खुदा से ये मुअज्जमा का जिक्र मिलेगा। तो आपने फरमाया है अगर चाहते हैं तो मैं कुछ आसमानी किताबों से करके जरूर आपकी खिदमत आलिया में इस मुअज्जमा के बारे में अर्ज करता हूँ। और क्या शान बयान हुई है उस वक्त से कि अभी जाहिरन बीबी दुनिया पर तशरीफ ही नहीं लाई, यहाँ पर तशरीफ फरमाई नहीं है और उस वक्त जिक्र हो रहा है, बयान ही वैसे जैसे आ हजरत अभी तशरीफ नहीं लाए और को तो भी आसमानी में जिक्र हो रहा है, और फिर बयान ही ऐसे जैसे हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा नबी तक हर नबी ने खत्म मर्तबत का जिक्र किया, इसी तरह हर नबी ने हजरत खदीजा का जिक्र। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, इससे बड़ी अजमत सुभान अल्लाह। ये मुअज्जमा नबी के साथ साथ हैं, क्या कहने। अब बस मैं अपने अंदाज में बात करूंगा और अपने नाज़रीन को चाहूंगा कि इस मिजाज की मारिफत पैदा करेंगे। हजरत आलम अनवार में थी तो बीबी खदीजा साथ थी, क्या बात सुभान। अगर दरियाए नूर में हजरत थे तो बीबी खदीजा साथ, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अगर हुजबे नूरानिया में थे तो बीबी साथ थी, बेशक बेशक। हजरत अर्शे उला पर थे तो हजरत साथ थे, बेशक। अभी मैं अर्ज करूंगा हत्ता के पैगंबर जब मेराज पर तशरीफ ले गए, अंदाजा तो करें, तो मेराज पर अल्लाह ने खदीजतुल कुबरा के सलाम भेजे। अल्लाहु अकबर, क्या मकाम है, क्या अजमत है, सुभान अल्लाह सुभान। मैं यहां से दो तीन जाविये बयान करना चाहता हूँ अगर इजाजत दें तो, मैं इसी सलाम से आगाज करता हूँ। बीबी वो मुअज्जमा है जिनको अल्लाह सलाम भेजें, सुभान अल्लाह सुभान। कैसे? उसी जिब्राइल के जरिए से कि जो जिब्राइल वही इलाही लेकर पैगंबर की बारगाह में आता है, वही जिब्राइल अल्लाह के सलाम लेकर आ रहा है कि ऐ नबी अल्लाह फरमा रहे हैं मेरे खदीजा को सलाम। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शाम साहब आप कहेंगे किबला ये तो बहुत बड़ी बात है, वाकई किबला माशाल्लाह। आया कुतुब मोतबरा में है, ये वो हकीकत है कि जो दुश्मन से भी न छुप सकी इन दुश्मन है इस्लाम से, बिल्कुल। और ये हदीस फरीकैन में मौजूद है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं अगर इजाजत दें तो आपको चंद एड्रेस हवाले करता हूँ कि उससे आप जो हैं वो मुलाजा फरमाएंगे। हमारे बिरादरान अहले सुन्नत के मोतबर तरीन किताब सही बुखारी, बिल्कुल ऐसा ही, कोई इससे कुरान के बाद उनके नज़दीक मोतबर किताब तरीन किताब है, मोतबर तरीन किताब। आप उसमें सही बुखारी में मुलाजा फरमा सकते हैं जिल्द नंबर 6 में, और दो मरतबा ये बात आई है, अजीब ये है, बुखारी में दो मरतबा, एक मरतबा हदीस नंबर मैं इस तरह हवाला दे रहा हूँ कि जो भी चाप होगी और जो भी उसका छपी हुई होगी आप आसानी से ढूंढ सकते हैं, मैं हदीस का नंबर बता रहा हूँ। माशाल्लाह। एक हदीस नंबर 308 में, सही हदीस नंबर 308 बुखारी की, बुखारी। और फिर जो है 7497 बुखारी की, ये कबला ये दो दो रकम दो आपको हमने अर्ज किए हैं, आप इनको मुलाजा फरमाएं जरूर जरूर। और वहां पर और फिर सही सही बुखारी के बाद सही मुस्लिम में,
सही मुस्लिम वो भी मोतबर है उनके लिए, ठीक है। सियासिता में से मोतबर तरीन किताबें, इन मोतबर तरीन किताबें सियासिता और सियासिता में से ये दो फिर अजीम शान, बिल्कुल। तो वहाँ पर एक बाब है, बाब फजाइल खदीजा सलवातुल्लाह अलैहा, जिल्द नंबर 4 में, वहाँ पर हदीस का रकम है 1887, 1887। उसमें इसी तरह मुसनद अहमद इब्ने हंबल में भी इससे बाला तरह, और बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे के जिल्द नंबर 12 में, और वहाँ भी हदीस जो है वो रकम जो है लिखते हैं जिस तरह 7156, वहाँ आप मुलाहजा फरमा सकते हैं। और कुतुब तशयों में तो तकरीबन हर में बिहार और अनवार को मुलाहजा फरमा रहे, जिल्द नंबर 16 सफ़र नंबर 8 पर यह हदीस है, और इसके मुख्तलिफ अंदाज़ हैं। क्या बात। इन मोतबर हवालों के बाद, एड्रेस के बाद, मैं अपने अजीम सामीन को अर्ज़ करूँगा कि ये सलाम दो मरतबा बल्कि कई मरतबा आए, लेकिन दो मकाम पर आए। दो मकाम ऐसे हैं जहाँ ये सलाम आए। मैं शुरू करता हूँ मेराज से, अजीब नहीं है। सुभान अल्लाह। हजरत मेराज पर तशरीफ ले गए और खुद इरशाद फरमाते हैं, लम्मा उसरे अभी इला समा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और मैं काबा कौसैन की मंजिल और औ अदना की मंजिल वहां से जब वापस आ रहा था, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और जनाब हजरत जबराइल से अलविदा कर रहा था कि मैं अब जमीन पर जाऊं, तो मैंने जाते हुए कहा जबराइल कोई काम तो नहीं है। क्या बात, क्या बात, क्या देखना, ये अखलाक के मुहम्मदी को देखें कि नबी होकर, यानी हमारी सादा जबान में पूछ रहे हैं कि सरदार होकर नौकर से पूछ रहे हैं, यार कोई काम तो नहीं है। क्या बात है, सुभान अल्लाह। तो यहीं से एक अखलाकी मतलब भी हमारे सामने आ गया, अखलाक मुहम्मदी देखें, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जबरील कोई काम तो नहीं है। अब अजमत यहाँ बीबी खदीजा की है, जनाब जबरील अर्ज करते हैं क्यों नहीं या रसूल अल्लाह, काम है और बहुत बड़ा काम है, और मेरा तो काम होता ही नहीं है, मैं तो वही करता हूँ जो अल्लाह फरमाता है। क्या बात है, सुभान अल्लाह। अच्छा अच्छा जिब्राइल, क्या क्या काम है, आप सुनिएगा। तो जिब्राइल ने कहा जब आप जमीन पर तशरीफ ले जाएं तो मेरा काम यह है, अन तकरा अला खदीजा मिनल्लाह व मिन्नी अस्सलाम। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। जब आप वहां जमीन पर तशरीफ ले जाएं तो अल्लाह की तरफ से और मुझ जिब्राइल की तरफ से हजरत बीबी खदीजा को सलाम पेश कीजिएगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, आप अंदाजा तो करें, वाकई ना, सुभान अल्लाह। यानी ये हकीकत इलाही है, अगर तारीख में एक अंदाज में तिजारत पर बीबी तशरीफ ले गई थी और हजरत साथ गए थे और वहां पर एक जाहिरी आशनाई हुई और फिर खासगारी की गई और हजरत इस दिवाजे पैगंबर खातम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आ गई, तो ये यहाँ का एक किस्सा है कि बनाने के लिए, वरना ये हकीकत तो वहाँ तय हो चुकी थी। क्या बात, क्या बात, कि जहाँ से पैगंबर इस्लाम और अहले बैत के लिए सलाम आते हैं वहीं से हजरत खदीजा के लिए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अच्छा, अब अजमत बीबी और मारिफत तौहीद खदीजतुल कुबरा देखें। पैगंबर आए, आकर हजरत खदीजा को फरमाया, खदीजा तो इतनी अजीम है, क्या बात, कि खुदा आपको सलाम दे रहे थे। वाह वाह। तो जाहिर है यहाँ से जिब्रील ने तो फायदा उठाना ही था। क्या बात। तो जिब्रील के भी आपको सलाम हो। सुभान अल्लाह सुभान। अब बीबी ने जब पैगंबर की, यहाँ पर मैं कुछ अजमत की तरफ इशारा करना चाहता हूँ, देखें वही नाजिल हो, कुरान नाजिल हो, तो खुद जिब्रील अल्लाह की तरफ से पैगंबर की तरफ ले आए और हजरत खदीजा को भी सलाम पहुंचाने हों तो चाहिए तो ये था कि खुद जिब्राइल आकर हजरत खदीजा को सलाम देते। बिल्कुल ऐसा ही, खुद जिब्राइल अलैहिस्सलाम आ जाते और हजरत खदीजा को कहते कि खुदावंद मुताल आपको सलाम दे रहे हैं, लेकिन नहीं, वो ये ताकत नहीं रखता, वो भी पैगंबर को कहे, पैगंबर अल्लाह के सलाम पहुंचे। सुभान अल्लाह। यानी पैगंबर ने जैसे अपनी उम्मत को कुरान पहुंचाया, खदीजा को सलाम पहुंचा। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इस तरह अगर इन मुअज्जमात का और बीबी मुअज्जमा का इरफान हो तो फिर तो हम काबिले दुआ हो जाएंगे कि पर्दा गैबत में बैठने वाला हमारा साहिबुल अम्र हमें दुआ करेगा कि तुम इस कदर शरीफ हो,
इस कदर हमारा इरफान पैदा करके एहतराम करते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान। तो अब बीबी की अजमत देखिए, जब सलाम पहुंचाए पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो बीबी के ये जुमले हैं सुभान अल्लाह, ये है मारिफत तौहीद। जब अल्लाह, अब फकत कह देती व अलैहि सलाम व अल्लाह जलाल, ना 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 ना, क्या फरमाया, एक मारिफत का बाप बीबी ने दिया। इरशाद फरमाती हैं, इन्नल्लाह वस्सलाम वमिन हुस्सलाम। क्या बात, क्या बात। मैं पूरी इबारत पढ़ लूं फिर जरा बोलता हूँ, व इलैहिस्सलाम व अला जिबरीला अस्सलाम। वाह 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 भाई, ये एक बाब है मारफत का। क्या बात, बेशक बेशक। बीबी ने पहले हमें समझाया कि ये जो हम तुम सलाम देते हैं ना, ये सलाम दर हकीकत इसमें खुदा है। बेशक बेशक, यह बीबी मुवाहिदा। क्या सोचते रहोगे कि पहले कौन इस्लाम लाया, पहले कौन इस्लाम लाया, क्या बात। ये तो इरफान इस तरह रखती है, ये तो तौहीद का दर्स देने वाली बीबी है। क्या बात है, सुभान अल्लाह। इन्नल्लाह हुवस्सलाम, खुदा खुद सलाम है। क्या बात, क्या बात है। कभी मौका मिला तो आपको सलाम के ऊपर एक गुफ्तगू करेंगे मुफस्सल, कि सलाम है क्या। हमने यही जो ज़ियारात में सलाम है, इसमें मैंने मुख्तलिफ ज़ियारत जामिया की शरह में जो उलमा और फ़ज़लाएकुम की खिदमत में होता हूँ, वहाँ पर बड़ा मुफस्सल बयान है, कोई 8-10 जलसे हैं जो मैंने तब्जीन किया है। खैर, तो यहाँ पर इतना है कि फरमाया इन्नल्लाह हुवस्सलाम वमिनहुस्सलाम, बस इसका माना यह है आलमीन में जो भी सलामती है, बीबी खदीजा फरमा रही है, ये अल्लाह की तरफ से आ रही है। बेशक इन्हुस्सलाम व इलैहि यऊदुस्सलाम, यानी मैंने अगर नबी को सलाम दिया ना, ये भी खुदा की तरफ पलटेगा। बेशक वक्त इतना है, मैं इतने याद कर सकता हूँ आपको। हमने अमीरुल मोमिनीन को सलाम दिया तो वो अल्लाह की तरफ पलटेगा, हमने इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम को सलाम अर्ज किया, यानी जिस मासूम को हम सलाम करेंगे ना, जैसे सलाम आया उधर से है, पलट कर भी उधर जाएगा। ये वही निज़ाम है, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, हर शय उधर से आ रही है, उधर जा रही है। बेशक यार, ये तौहीद बीबी के सलाम के जवाब में है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये मारिफत तौहीद कि हर शय खुदा की, इलाही यऊदुस्सलाम ये कहकर ना। अब देखो अदब इलाही इतना था, खुदावंद ने मुताल को यूं जवाब दिया, जिब्रील को फरमाया वाला जिब्रील अस्सलाम, इसको जुदा रखा, जिब्रील ने भी तो सलाम दिए थे ना, तो जिब्रील को जुदा करके कहा जिब्रील पर भी हमारा सलाम। क्या बात, सुभान अल्लाह। आपने गौर फरमाया, ये मुअज्जमा, अब ये कहने के बाद कि जिसकी इज्जत इस कदर है, जो खुदा के नजदीक इस कदर मोहतरमा और मुअज्जमा है कि वो खुदा होकर रब्बुल आलमीन होकर सलाम भेजें। क्या बात, क्या बात, सुभान अल्लाह। बीबी मज़लूमाए तारीख है, हाय हाय, कि तारीख ने उस पर जुल्म किया, उस बीबी की शान ना बताई, बेशक उसको उजागर ना किया। बेशक ऐसा मैं अब भी दिल के से खून के आंसू रोकर कह सकता हूँ कि किताबें देखें, बंदे ने पूरा सर्च किया है, ज़ौजात अजवाज पैगंबर के बारे में जितना दीगर अजवाज के बारे में लिखा गया है, इतना ये खुद एक जुल्म है, बहुत बड़ा जुल्म। और जबकि ये अजीम तरीन ज़ौजाए रसूल, बेशक बेशक, अफजल तरीन ज़ौजाए रसूल, बेशक बेशक ऐसा ही। और दर अफजल तरीन ज़ौजाए रसूल है, अफजल तरीन उम्महातुल मोमिनीन में से है, बेशक बेशक। लेकिन हमने हमेशा बाफजीलत को, अजीम को तवज्जो नहीं दी। क्या कहें, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब जिसके वहाँ से सलाम आ रहे हैं, हम फिक्र कर सकते हैं कि अल्लाह का कलाम उससे खाली हो, आसमानी किताबें उससे खाली हों, कुतुब आसमानी में कैसे इस बीबी का जिक्र ना हो। बेशक, कुतुब आसमानी में इस बीबी का जिक्र कैसे ना हो। तो मैं इंजील से एक बात को आपकी खिदमत आलिया में अर्ज करता हूँ, वहीं से आप मुलाहज़ा फरमा लेंगे कि ये मुअज्जमा किस शान की मालिक है। सुभान अल्लाह, इंजील में अल्लामा मजलिसी अलैहि रहमा नकल फरमा रहे हैं, जिल्द नंबर 16 बिहार में, बिहारुल अनवार में, सफ़ा नंबर 145 पर,
और बड़ी इज्जत और अजमत बयान की है हजरत खदीजा की इंजील में खुदा ने। फरमाते हैं ये असल में तआरुफ हो रहा है पैगंबर का, जो मैंने इब्तिदा में कहा, जहाँ पर भी किताब में इलाही किताब में खुदा के कलाम में ख़त्म मर्तबत का जिक्र हुआ है, साथ खदीजा का जिक्र हुआ है। अब तआरुफ हो रहा है पैगंबर खातम का, देखना यह है कि किसके जरिए से तआरुफ, क्या बात क्या बात, इंजील में किसके वसीले से तआरुफ हो रहा है, किसके जरिए से हो रहा है, सुभान अल्लाह। मतलब हम कहते हैं ना कि फलां है जो इस शान का मालिक है, बिल्कुल ठीक है। तो अब यहाँ तवज्जो फरमाइएगा, और बड़े नुकात हैं, पता नहीं आपका वक्त इजाजत देगा आपका प्रोग्राम या नहीं, मुझे नहीं पता, मैं अर्ज करता हूँ। अल्लाह उस कलाम में फरमा रहे हैं ये पैगंबर कौन है, जुन नस लिल कलील, क्या बात, ये पैगंबर खातम वो है जिसकी नस्ल थोड़ी होगी, बस इतनी थोड़ी होगी कि एक ही बेटी होगी। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये एक बेटी पर बहुत बड़ी दलील है, क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बेशक भाई इब्तिदा से कहा जा रहा है, इंजील में कहा जा रहा है, और इंजील में कहा जा रहा है, क्या बात है, क्या बात, यानी अजल से अल्लाह के इरादे अजलिया में था, बिल्कुल, कि मैंने इसको औलाद ज्यादा नहीं देनी बल्कि उस एक से ऐसा शजर तय्यबा बनाना है कि फिर वो क्यामत तक बाकी रहे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान, और ये इरादा अजली में है, बिल्कुल इब्तिदा से तारुफ हो रहा है पैगंबर की एक सिफत ये है कि वो जुन नस्ल कलील, जिसकी जुर्रियत और नस्ल थोड़ी है, क्या बात, अब थोड़ी बस एक है, दी गई ऊपर तो कुछ साबित नहीं है, बेशक ऐसे, सुभान अल्लाह, तवज्जो आप फरमा रहे हैं ऊपर तो फिर दूसरों ने कहा है, बिल्कुल ऐसे, अल्लाह ने नहीं फरमाया, सुभान अल्लाह, तवज्जो आपने फरमा ली, ज़ुन नस्लिल कलील, अच्छा वो जो नस्ल होगी पैगंबर की कहां से होगी, किस से होगी, ये अब शान खदीजा है, तवज्जो फरमाएंगे, इन्नमा, मैं अपने अजीम नाजरीन को एक जुमला कहना चाहता हूँ, ये वही इन्ना मा है जैसा इन्ना मा आयत तहीर में, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जैसा आयत तहीर में है, सुभान अल्लाह, वही कलाम वही अंदाज, इन्ना मा नस्लहू, उस खातमुल मुरसलीन की नस्ल होगी तो कलील, किस से होगी, मिम मुबारका, उस बीवी से होगी जिसमें अल्लाह की बरकत ही बरकत है, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, मैं कुछ कहना चाहता हूँ वो ये है कि इंजील में हजरत खदीजा का नाम अल्लाह के नजदीक मुबारक है, वाह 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 वाह, ये तो तमाम तारीखें हैं ना, पैगंबर की नासल जो बढ़ी है वो तो हजरत खदीजा से बढ़ी है, बिल्कुल, और किसी से तो नहीं बढ़ी, बिल्कुल, अगर बेटा भी था फरजान भी था तो वो शहीद हो गए, दुनिया से चले गए, चले गए, बिल्कुल ऐसा ही, तवज्जो फरमा रहे, नस्ल तो हजरत की बेटे से नहीं हुई, हजरत की बेटी से हुई, बेशक ऐसा ही, और यही खसूसियत है पैगंबर खातम की, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, कि हर एक की जुर्रियत बेटे से है लेकिन पैगंबर खातम की जुर्रियत बेटी से है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ठीक है, अब तवज्जो कीजिएगा, और वो बेटी कौन है, हजरत फातिमा, कहाँ से है, हजरत खदीजा से, तो यहाँ क्या है, नस्लहु मिम मुबारका, तो ये मुबारका कौन है, जनाबे खदीजा, सुभान अल्लाह, इस एतबार से कि बीबी खदीजा है ये मुबारका, इससे एक नस्ल है आगे औलाद आएगी, वो पैगंबर को एक ही मिलेगी कलील, वो फातिमा है, बेशक फिर फातिमा मुबारका बनेगी, वाह वाह वाह, कि जिससे हसन और हुसैन होंगे, वाह वाह वाह, और फिर ये सिलसिला मेहदी मुबारक मेहदी दौरा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या कहना, कैसी मुबारका है, वाह वाह, माँ भी मुबारका, बेटी भी मुबारका, बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, खदीजा भी मुबारका, फातिमा भी मुबारक, ये तो इंजील में है, बेशक सुभान, आपने मुलादा फरमाया कि इसी एक ही कलाम में हमें ये भी दलील मिल गई कि पैगंबर की जुर्रियत नस्ल थोड़ी होनी है, और इसी से इशारा है कि वही एक है, बिल्कुल वही एक है जिससे उसकी नस्ल बनी है, क्योंकि नस्ल हो, बिल्कुल ऐसा ही, चलो यहीं पर एक जुमला कह दूं, बिस्मिल्लाह आता हूं, पैगंबर की हम तो कायल नहीं है कि और बेटियां थीं, बिलफर्ज अगर मान भी लिया जाए, मान भी लिया जाए तो पैगंबर की नस्ल फकत व फकत उसी से बढ़ी है जो खदीजा से आई है, तो पस हज़रत खदीजा सलवातुल्लाह अलैहा
انجیل میں اللہ کے نزدیک مبارکہ ہیں. واہ بے شک بے شک. اور یہ وہ بابرکت مستور ہیں کہ جن کے بارے میں لوگ لکھتے رہے ہیں کہ مسن تھے, لیکن اللہ کے نزدیک وہ خاتون کاملہ تھیں کہ جس سے ایک در کامل وجود میں آیا. سبحان اللہ. اور جس کی وجہ سے نبی کو کوئی بابا کہنے والا پیدا ہو گیا. سبحان اللہ. اب بس میں جملہ قرآن کا ہی بولوں نا. بسم اللہ. بی بی خدیجہ مبارکہ سے کوثر وجود میں آئی. کیا بات. اور حضرت کوثر مبارکہ سے پھر آئمہ وجود میں آئے. سبحان اللہ. اور میں یہیں پر بی بی کا ایک خصوصی مقام عرض کرنا چاہتا ہوں. بسم اللہ. جو حضرت کو امہات المومنین سے جدا کرتا ہے. کیا بات. شمس بھائی سبحان اللہ. عزیز ہے میرے, توجہ کیجئے گا اس پر. اور یہ خصوصیت مختص ہے میری بی بی کے ساتھ. مادر زہرا کے ساتھ. سبحان اللہ. امہات المومنین بہت ساری ہیں. بے شک. ہم تمام کا اور تمام قابل احترام ہیں. مطلب یہ انفرادیت فقط جناب خدیجہ, یہ انفرادیت بی بی کے ساتھ ہے. ابھی کہنے لگا ہوں. بسم اللہ. بہت ساری انفرادیات ہیں. بس کسی کو کسی کا تذکرہ آسمانی کتاب میں نہیں سوائے خدیجہ کے. بے شک. کسی کو مبارکہ نہیں کہا گیا سوائے حضرت خدیجہ. بے شک. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے. بسم اللہ. اچھا, یہ تیسری جو مہم ترین ہے وہ ہے امہات المومنین کے درمیان. تمام امہات المومنین ہیں انصار میں رہتے ہوئے. ہاں, باقی خواتین کی تین بات, فقط امہات المومنین کو دیکھیے گا. تمام امہات المومنین ہیں لیکن فقط ایک ہے جو ام المعصومین ہے. جو ام ائمۃ المسلمین ہے. سبحان اللہ. بے شک یہ افتخار کسی کا نہیں. یہ امہات المومنین کو افتخار نہیں ہے. بالکل. ایک خدیجہ الکبریٰ ہے. سبحان اللہ. جو معصومین کی بھی ماں ہے اور ائمہ مسلمین کی ماں ہے. سبحان اللہ. بے شک. اور میں اس جملے پہ بہت روتا ہوں. حضرت سجاد علیہ السلام جب شام میں آئے نا, اور لوگ پوچھتے تھے بادشاہی کہ اپنا تعارف کراؤ. عجیب ہے, جہاں پر فرماتے تھے نا انبن الحسین, انبن علی, انبن ابی طالب, وہاں پر فرماتے تھے انبن خدیجت الکبرا. فرماتے تھے میں خدیجت الکبرا کا بیٹا. خود معصوم افتخار کرے جس شخصیت پر. یعنی حضرت افتخار کر رہے ہیں. سبحان اللہ. میں حضرت خدیجت الکبرا کا بیٹا. اور کہاں تعارف کروا رہے ہیں, یعنی شامیوں کو بتا رہے ہیں ہماری اماں کتنی عظیمہ ہے. سبحان اللہ. اور بہت سارے مناظرے ہیں, یہاں پر وقت نہیں ہے آپ کے پاس. میں ایک قرآن تک پہنچنا چاہتا ہوں پھر کسی محفل میں, کہ مولا نے وہاں پر اپنی جدہ مبارکہ کا سامنے والے کی جدہ سے ایک مقایسہ فرمایا ہے, وہ کمال کر دیا. اور اس میں پھر یہی فرماتے ہیں کہ تمہاری جدہ تو وہ ہے جو ایک انتہائی گھٹیا مستور ہے, اور ہماری جدہ تو خدیجہ مبارکہ ہے. واہ. سبحان اللہ. دیکھ لیں کیا عظمت ہے. بے شک افتخار کر رہے ہیں. بہرحال لطف آیا, امہات المومنین ہوتی رہیں گی. بے شک. لیکن ام و ائمۃ المسلمین خدیجہ کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتی. بے شک. سبحان اللہ. نبی کی ازواج میں یہ بے شک. یہ انجیل میں. میں اجازت دیں ایک اور تذکرہ باقی کتابوں کو, اگر کیونکہ وقت آپ نے فرمایا تھوڑا ہے, محدود وقت کا ہمارا پروگرام ہوتا ہے, تو ہم چاہیں گے کیونکہ اختصار کے ساتھ میں چاہوں گا زیادہ سے زیادہ مطالب ہمارے ناظرین کے لیے بیان ہو, لیکن آپ تھوڑا سا اختصار کے ساتھ میں چاہوں گا زیادہ سے زیادہ مطالب آپ بیان کریں, اور اختصار کا اگر تھوڑا سا دامن. بس میں اگر اجازت دیں تو میں قرآن سے ہی بیان کرتا ہوں. بسم اللہ. بس اللہ نے بالآخر قرآن میں اس معظمہ کو کیا کہا. ایک تو آپ سب جانتے ہیں معظمہ کے بارے میں کہ وہ ام المؤمنین ہیں. بے شک. نص قرآن کے مطابق سورہ احزاب آیت نمبر 6 میں اللہ نے فرمایا النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. بے شک. یہ نبی کا تعارف. بے شک. کہ نبی ان کی جانوں سے بھی زیادہ
उन पर तसल्लुत रखते हैं। बेशक बेशक ऐसा ही। और ये एक बाब है मारिफत का। वा अज़वाजुहु उम्महातुहुम, जो नबी की अजवाज हैं वो मोमिनीन की माएं हैं। बिल्कुल ऐसा ही। तो चलो, हजरत खदीजा की इज्जत क्या है? ये पहली ना ये पहली उम्मुल मोमिनीन है। बेशक ऐसे, बेशक ऐसे। ये तो है ना भाई, देखो ना, पहली उम्मुल मोमिनीन। बिल्कुल ऐसे। इतना तो मानना पड़ेगा ना, क्योंकि पहली ही इज्दिवाज हजरत खत्मे मर्तबत का अच्छा इज़दवाज की आपने बात की, तो एक शुभा उम्र के हवाले से बयान होता है। मैं चाहूंगा हमारे नाज़रीन के लिए अगर उस पर भी थोड़ी सी रोशनी डालें कि जनाब खदीजा की उम्र क्या थी और रसूलुल्लाह की ये एक शुभा है। चलो जो एक आधे मिनट में अर्ज कर देता हूँ। तो तहकीक की बुनियाद पर यही है कि पहली बात हजरत अज़रा थी, कौनत अज़रा, वो दोशीजा थी। क्या बात, बेशक। वइन्नहा बाकिरा, बीबी कंवारी थी। बिल्कुल ऐसा। बीबी अनटच थी। अरे भाई, जो ताहिरा और मुबारका हो ना, बिल्कुल ऐसा ही, वो गैर ताहिर के घर में नहीं जा सकती। नहीं जा सकती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और रसूल जैसी शख्सियत, और जिसने रसूल की दौजा बननी हो, सुभान अल्लाह, और जिसने मादरे फातिमा बनना हो, क्या बात, यानी मादरे इस्मत कुबरा, यानी मादरे आइमा मुस्लिमीन बनना हो, बेशक बेशक। मगर हो सकता है कि वो कहीं हो, बेशक। लिहाजा ये नस है और मोतबर किताबों में है कि हजरत अज़रा थी, यानी हजरत दोशीजा थी, और हजरत बाकिरा यानी कुंवारी थी। एक बात सिन में, और सिन मुबारक जो तहकीक की बुनियाद पर है वो है समानिया व इशरी नसना, 28 साल की थी। 28 साल। पैगंबर 25 साल के, बीबी 28 साल, साल। तीन साल हजरत से जाहिरी तौर पर, यानी वो सब गलत हाँ, बयानी। बाकी वो जो कहा जाता है कि 40 या 50 या 60 साल, वो उरवा इब्ने हाशिम एक झूठा इंसान है जिसने वो फैलाया है कि बीबी ज्यादा थी। ये किसी एक जुदा प्रोग्राम में मुफसल में बयान करूं हवाला जात के साथ कि वो उनकी है, वरना हजरत की उम्र मुबारक जो है, सन मुबारक जो है, वो 28 बरस है। कुरान मजीद में एक आपको ये कहा कि वो महातुल मोमिनीन है, और दूसरा जो सबसे अजीम है, और मैं यहाँ आप अजीम नाज़रीन से वक्त लूँगा, थोड़ा सा वक्त लूँगा, ये मुहिम तरीन है। हजरत हक ने बीबी के बारे में फरमाया, वा वजदा का आइलन फागना, जो मैंने इब्तिदा में तिलावत की। पैगंबर इस्लाम को खुदावंद मुताल खिताब करके फरमा रहे हैं कि हमने आपको बहुत ही गरीब पाया तो हमने बेनियाज कर दिया। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तू यतीम था, तेरे पास माल नहीं थी, तू सरबत नहीं रखता था, गरीब था। आ एलन का माना जाकर देखें, तमाम ने लिखा है ए फकीरन, तू फकीर था, हमने तू तेरा फक्र खत्म किया और तुझे बेनियाज बना दिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जो रसूल की बेनियाजी का सबब बना, जो बेनियाज क्या बात। तो तमाम मुफस्सिरीन इस पर मुत्तफिक हैं, लिखा अगना बेमाल खदीजा, अल्लाह ने पैगंबर को मालदार बनाया खदीजा के माल से। वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। पहली बात, जो पैगंबर का फक्र दूर कर रहा है वो माल कितना पाक होगा। हाय हाय हाय, सुभान अल्लाह। मैं अपने अजीम नाजरीन को एक तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ। दुनिया में माल को कहा गया है ये हाथों की मैल है। श्याम साहब, मुझे आप पूरी जिंदगी दुआ दें तो इस जुमले पर थोड़ी है, मेरी तवज्जो फरमाएंगे, मेरे नाजरीन मुझे बड़ी दुआ देंगे। पैसे को, माल को कहा जाता है ये हाथों का मैल। खदीजतुल कुबरा वो ताहिरा है जिसकी हाथों की मैल इतनी पाक है कि इस्लाम जैसे मुकद्दस दीन के काम आ गई। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। तो उसकी जो ताहिर चीजें हैं वो कितनी मुकद्दस। वाह वाह वाह, बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। यानी बुलंदियों से बुलंदियों के सफर को कहता है, जिसकी घटिया तरीन शय अजीम तरीन है। वाह वाह वाह, अजीब है यार, यानी पस्ती का तसव्वुर भी नहीं, तसव्वुर भी नहीं है ऐसी शख्सियत। सुभान अल्लाह सुभान। माल, माल खदीजा, हो सकता है अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, खुदावंद मुताल किसी के नाजायज माल से इस्लाम को पालता है। हाय हाय हाय, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।
तुझे हमने फकीर पाया तो हमने तुमको बेनियाज कर दिया। सुभान अल्लाह, तुझको बेनियाज कर दिया। कितनी मुकद्दसा थी बीबी, कितनी ताहिरा थी बीबी। तमाम ने लिखा है हिया मारूफतुन कबल अल बेसा बिताहिरा। बेसत से पहले बीबी का नाम ही ताहिरा था। आपने तवज्जो फरमाइए, जैसे बेसत से पहले हजरत के दो नाम थे पैगंबर खातम के, हजरत थे सादिक और अमीन, खदीजा थी ताहिरा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और ही नहीं फरमा रहे, यानी देखें जमाने जाहिलियत में जब पूरा मुआशरा मक्का का बदकारी और जिहालत और सफाहत में गिरा हुआ था, ये उस वक्त भी ताहिरा थी, ये उस वक्त भी पाकीजा थी। जिस तरह उस वक्त सब झूठे थे, मेरा नबी सच्चा था। मेरा सब खियानत करने वाले थे, मेरा नबी अमानतदार था। इसी तरह तमाम रिज्स और नजासत में गिरे हुए थे, खदीजा ताहिरा थी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और तहारत की हद है कि माल भी ताहिर। वाह, बेशक। ये तवज्जो करें इस जुमले के ऊपर, हाथों की मैल जिसकी इतनी ताहिर है, उसके हाथ कितने ताहिर होंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उसका सदफ इस्मत कितना पाक होगा, उसका वजूद मुकद्दस कितना पाकीजा होगा। ये भी तहारत इलाहिया रखती है। ववाजदा का आइलन फा अगना, तो हमने तुझे बेनियाज कर दिया। ये कितना, अब तो वो तो पढ़ें कि कितना माल था खदीजा, क्या बात। सब कुछ नबी के कदमों में रख दिया, कहा मैं भी तेरे कदमों में, मेरा जो कुछ है हर शय तहत समा वमा फिल मक्का, जो कुछ आसमान के नीचे मक्का में है ना, या रसूलल्लाह तेरी जूती पे कुर्बान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और मैं खदीजा तेरी कनीज हूँ, मैं तेरी बारगाह में। कसम बखुदा, जब शहादत कहो ना, इसको शहादत नहीं है, बेशक जो इतनी मालदार थी, शम्स भाई किताब में लिखा है इतनी बड़ी बीबी अजीमा थी कि एक ही वक्त में 3000 बंदे बीबी के दस्तरखान पे रोटी खाते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ऐसी मुअज्जमा और इश्क रसूल में और इश्क इस्लाम और कुरान और खुदा में आकर नौबत शेब अबी तालिब में यहां पर पहुंची कि 3 दिन तक खाने को कुछ नहीं मिलता था। दरख्तों के पत्ते खाकर कदम पैगंबर पे बोसा देकर कहती थी आप राजी हैं। सुभान अल्लाह, पैगंबर बुलवाते थे नाराज। मैंने किताब में पढ़ा है हजरत जब सुलह हुदैबिया पे वापस आए ना, 2 कब्रों पे जरूर गए हैं, एक माँ की कब्र पे गए, एक खदीजा की। बीबी खदीजा की कब्र पर लिखा है पैगंबर ने फरमाया मेरा खैमा वहां लगा जा रहा है, खदीजतुल कुबरा की मदार पर खैमा लगा के पैगंबर बैठे रहे और दुआ करके कहते थे जब मेरा कोई नहीं था तूने मेरा सहारा बना। एक पैगंबर को ये फरमा अर्ज करती थी राजी हैं फकत की रिजाए रसूल मिल जाए। बीबी बीबी कहती थी आप राजी हैं, चलो आप राजी हो गए। दूसरी जो वसीयत की है ना यही, कहा या रसूलल्लाह मेरी 5 साल की बतूल है, इसे कोई कुछ ना कहे, इसे कोई ना मारे, इसको कोई ऊंची आवाज से कुछ ना कहे। सल्लल्लाहु अलैके या खदीजतल कुबरा, सल्लल्लाहु अलैके या खदीजतल कुबरा, सल्लल्लाहु अलैके या खदीजतल कुबरा, अल्लाहुम्मा अज्जल लिवलीयकल फरज बिखदीजतल कुबरा, अल्लाहुम्मा अज्जल लिवलीयकल फरज बिखदीजतल कुबरा। इमाम ज़मान वो ज़ात हैं कि खदीजतल कुबरा भी इंतज़ार कर रही है कि ये मेरा आखिरी मेहदी बेटा कब जहूर फरमाएगा, और
हम पर होने वाले जुल्म का इंतकाम लेगा। दुआ है कि अल्लाह मौला हमको इमाम जमा के साथ मिलकर इन मजलूमों की तरफ से जालमों से इंतकाम लेने वाला बनाए। बहुत शुक्रिया माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह क़िबला। वाक़ियन जो हक़ है बीबी को समझने का, उन्हें दर्क करने का, वो उम्मत ने अदा नहीं किया, और जो अज़मत आपने बीबी के बयान की, और मैं मेरी तरह मैं जानता हूं कि हमारे तमाम नाज़रीन की भी तशनगी जो है धरी की धरी रह गई है, और हम चाह रहे थे कि मुसलसल आपसे इस्तफादा किया जाए, लेकिन मुतासिफाने हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है इंतहाई महदूद होता है। इंशाल्लाह हम दोबारा मुज़ाहिम होंगे और दोबारा आपको ज़हमत देंगे, और उम्मीद है कि आप हमारी इस ज़हमत को कबूल फरमाएंगे और हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बनेंगे। बारगाह इमाम रज़ा अलैहि सलाम में दुआ गो हैं, और आपसे भी यही गुजारिश है कि मौला की बारगाह में जाएँ तो हमारे तमाम नाज़रीन को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया क़िबला। हम एक बार फिर आप तमाम नाज़रीन को बारगाह इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम में खुशामदीद कहते हैं, और इस वक्त हमारे प्रोग्राम का हिस्सा हैं यूके से किसी तारुफ की मोहताज नहीं मज़हबी स्कॉलर हैं मोहतरमा उम्मे फरवा नकवी साहिबा। मैं गुजारिश करूंगा कि वो जनाब खदीजा की शख्सियत पर अगर थोड़ी रोशनी डालें, तौहीद की नज़र में जनाब खदीजा का मरतबा क्या है और रिसालत की नज़र में, मैं गुजारिश करूँगा कि अपने ख्याल का इज़हार फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या मौला या गरीब अल-गुरबा, السلام عليك يا معين الزعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس، السلام عليك يا علي بن موسى الرضا راضي بالقدر والقضاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। مولا کی بارگاہ میں سلام عرض کرنے کے بعد بہت ہی شکر گزار ہوں کہ آپ نے رمضان المبارک کے इस पुरसोज दिन पर मौका दिया, खुसूसन हमारी उर्दू टीम जो हरम इमाम रज़ा अलैहि सलाम में अपनी खिदमात अंजाम दे रही हैं, और हमारे बिरादर मुहतरम शम्स जाफरी साहब, आपकी खिदमत में बहुत शुक्रिया, और इस प्रोग्राम में दावत देने के लिए रब्बुल आलमीन की बारगाह में दुआगो हूँ कि परवरदिगार आप सब की तमाम काबिशों को अहसन जज़ा के साथ इंशाल्लाह कबूल फरमाए। और जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, इंतहाई बेहतरीन सवाल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ल अला फातिमा अबीहा व उम्मीहा व बादीहा व बनीहा والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك لنبشر أنفسنا بأننا قد تحرنا بولاية سيدتنا ومولاتنا حبيبة المصطفى قرينة المرتضى مبشرة الأولياء سيدة النساء فاطمة الزهراء سلام الله عليها وبلغها منا تحية والسلام وآتنا من لدنك في حبها فضلا وإحسانا ورحمة وغفرانا إنك ذو العفو الكريم يا أرحم الراحمين। परवरदिगार आलम किस हुस्न के साथ वजूद मुकद्दस सैयदतना मौलतना खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए आयात कुरान करीम में जो है वो बयान फरमा रहे हैं मंजलत मकाम अजमत रुतबा। आपकी वजूद की तहारत कहीं पर रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना ज़ुर्रियातिना कुर्रत आयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, और कहीं पर सूरह शूरा की उस आयत में ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल-मवद्दतन फिल क़ुर्बा। वजूद मुक़द्दस सैयदा खदीजतुल कुबरा की जो जलवा है, जो आपका मगाम है, न सिर्फ हम राज़े पैंबर हैं, न सिर्फ हम राज़े हम सरे नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, बल्कि मददगार रिसालत भी हैं और पनाह रिसालत भी हैं, पनाह शरीयत भी हैं और पनाह कुरान भी हैं, उम्मुल मोमिनीन हैं,
उम्मुल आइम्मा है, उम्मुल नुजबा है, खैरु उम्महातुल मुमिनीन है, उससे भी आगे जाकर आपके मकाम को अगर देखना हो, आपकी तहारत पाकीज़गी आपके किरदार के लिए ख़ुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के उन जुमलात को कि ऐनो ऐन मसल खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, और फिर आपके वजूद के लिए जहाँ तमाम अदब, तमाम एहतराम, तमाम उकूल, तमाम अंदिशमंद, तमाम जो परवाज़ें हैं मारिफ की, इरफान की, इरफान तौहीद की, इरफान रिसालत की, इरफान विलायत की, इरफान इमामत की, इरफान इबादत की, इरफान सुजूद की, वो उस कमाल पर अतम अकमल होती हैं जहाँ वजूद खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा जो है उनके लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वकानत मिन अहसन निसा जमालन व अकमल हुन अक्लन व अतम हुन रायन व अक्थर हुन इफ्फतन व दनियन व हयाउ व मुरव्वतन व मालन, यानी ज़िबाई और हुस्न बातनी के लिहाज से, मानवी के लिहाज से अपने ज़माने की बुलंद तरीन, कामयाब तरीन, मुतबर्रक तरीन, पाक तरीन, बतहारत तरीन यानी मकाम पर थी, सबसे बुलंद, उनसे आगे कोई नहीं था। और अगर उनकी खिरदमंदी, उनकी अक्ल, उनके वजूद की जो दानिशमंदी थी, उनका पाक रविश होना, उनका पाक मुंश होना, उनकी दीन बावरी, दीन की समझ, दीन का फहम, दीन का तफक्को, दीन का शऊर, उनकी खुदा जोई, खुदा शनासी और तोहीद शनासी, उनका वगार, उनकी हया, उनकी इज्जत, वो उस मकाम पर थी कि न सिर्फ ज़ाहरी दौलत दुनिया में सर्वतमंद तरीन ख़वातीन में थी, बल्कि मानवी लिहाज से, तकवे के लिहाज से, अक्ल के लिहाज से, फिक्र के लिहाज से, सखावत के लिहाज से, शुजाअत के लिहाज से भी अपने ज़माने के सर्वतमंद तरीन लोगों में शुमार था। मलीका बतहा, मलीकतुल अरब, मोहसिन शरीयत, मोहसिन रिसालत, मोहसिन इमामत, मोहसिन विलायत, सरचश्माए किसा कि जहां हम सब अपनी दुआओं की कबूलियत उस किसा के उन إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلقا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء ان كناروں کے ساتھ پیغمبر جب ہم فاطمة ابوها کہ اس جبرائیل کے آنے کے ساتھ جب ہاتھ کو اٹھاتے ہیں تو پیغمبر کے جملے ہیں کہ یہ تمام جو ہیں इनका इनका असल असील, इनका असल रीशा जौहर, नशात, ये तमाम ने नशात जो है वो वजूद मुकद्दस हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा से हासिल किया है। तो जहाँ आप सरचश्माए किसा बन जाएं, जहाँ आप उम्म खैर कसीर हों, उम्मुल कौसर हों, जो तमाम माओं की माँ हैं वो सैयदतुन्निसा हैं, और ये सैयदतुन्निसा की भी माँ, इनकी शान में, इस कायनात में इससे बड़ा फख्र कभी भी किसी और के पास नहीं जा सकता जो इनके पास फख्र है। अव्वल खातून इस्लाम, अव्वल खातून, अव्वल हस्ती, अव्वल मस्तूर, अव्वल बानू जो आलम कि जिन्होंने पैगंबर के पीछे नमाज पढ़ी, उस ज़माने में नमाज पढ़ी
जिस जब नमाज पढ़ना हरम खुदा के अंदर अपनी जान खुदा की राह में कुर्बान करने के मुतरादिफ होता था। यह है वो शुजात जो इस्लाम ने एक पाकीज़ा औरत के लिए इस्लाम के अंदर इंट्रोड्यूस कराई है। सैयदा खदीजतुल कुबरा बिरादर अजीज़, सैयदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का वजूद सिर्फ उनके वजूद की विजगी है, खसूसियात जो रोशनियाँ उनके किरदार की हैं वो सिर्फ सुनना या हम शेयर करें सिर्फ नहीं है, बल्कि क़यामत तक के लिए आपकी मर्जियत उम्मुल मोमिनीन उम्मुल मोमिनात के हिसाब से चैलेंज है। इस्लाम का बेस्ट इंट्रोडक्शन है किस तरह इस्लाम आयली निज़ाम में खातून को बहिश्त करार देता है और किस तरह एक खातून माँ होकर पनाहे न सिर्फ ख़ानदान को पनाह देती है बल्कि इस्लाम उस स्टेटस को उस इज्जत को उस ऑनर को इंट्रोड्यूस कराता है जो फ़कत और फ़कत एक फैमिली के अंदर इस्लाम बताता है। उसको रुश्द देने में परवरिश देने में आगे बढ़ाने में एक माँ ही है जो वजूद मुकद्दस खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा से जुड़े बगैर उनकी मारिफत हासिल किए बगैर उनका इरफान लिए बगैर कभी भी पाया तकमील तक अपने उस फरीजे को उस मादर होने को नहीं पहुँचा सकती। तो जैसे माँ ख़ानदान की पनाह होती है और अपने बच्चों के लिए अपने से जुड़े तमाम रिश्तों की पनाह होती है, इसी तरह सैयदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा न सिर्फ पनाह है पैगंबर के लिए बल्कि रिसालत के साथ जो क़यामत तक की आने वाली नस्लें हैं जो उम्मुन नुजबा उम्मुल आयमा का हुस्न है उससे जो है और कौन मुकाबला कर सकता है, कौन मुकाबले में आ सकता है। और इस्लाम ने ख़वातीन का स्टेटस मकाम ज़न इस्लाम के अंदर कुरान के अंदर वजूद मुकद्दस खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के ज़रिए इंट्रोड्यूस कराया। किसी ने अगर फाइंड करना हो, सोचना हो, देखना हो कि इस्लाम में औरत की क्या इज़्ज़त है, इस्लाम में खातून की माँ की क्या इज़्ज़त है, खातून की क्या इज़्ज़त है, तो पैगंबर के ज़माने से लेके आज तक क़यामत तक ये सिलसिला जाएगा। जैसे आपकी मरजईयत आपकी उम्मीयत क़यामत तक कायम रहेगी इला यौमिल क़यामा बदून शर्त क़ैद, इसी तरह हर अहले ला इलाहा इल्लल्लाह के लिए ये मौजज़ाना वजूद ये इज़्ज़त वाला फजीलतों वाला वजूद भी कायम हो जाएगा। मकरूज़ और मदयून है हम सैयदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के, और उस मकाम पर कोई आपके सामने आपके सर मुकाबले में नहीं आ सकता कि आम पूरी दुनिया इकट्ठी होकर जिस पर फ़ख्र करे। वो शायद कोई दुनिया के लोग हों, शायद कोई अपनी पसंद के लोग हों, लेकिन अल्लाह अज़्ज़ब जल खुदाए मन्नान खुदाए ज़ुल जलाल वल इकराम व रहमान व रहीम अल्लाह रब्बुल आलमीन होकर हर रोज़ जिनके वजूद पर फ़ख्र करे वो सैयदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा हैं। इस दुआ के साथ कि वो जुमले कि जिब्राइल फरमाते हैं इन्नल्लाह अज़्ज़ब जल युबाही बिका कुल यौमिन मिरारन, मुसलसल है मुबाहात इस्तमरार रखते हैं, टू बी कंटिन्यूड कंटिन्यूसली, यानी कि एक दिन किया अल्लाह ने फ़ख्र जनाब खदीजा के इशार पर, आपकी बंदगी पर, आपके सजदों पर, आपके इश्क पैगंबर पर, आपके पैगंबर की हिफाजत पर, दीन इस्लाम की हिफाजत पर, आपकी कुर्बानियों पर, आपके तमाम जो तस्लीम की मंजिल पर अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए इस्लाम की हिफाजत के जितने भी काम थे उन पर खुदा मुसलसल क़यामत तक के लिए फ़ख्र करता रहेगा, करता था, करता है, करता रहेगा। ये जिब्राइल ने खबर दी है रसूल अल्लाह को, तो फिर ये भी इज़्ज़त और फ़ख्र कोई और नहीं पा सकता। आइए अपनी ज़िंदगियों को वजूद मुक़द्दस खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा और एक और सिफ्त जो सलाम की है उससे हम अपने आप को नहीं यानी मारिफत रखे बगैर इस बात को मुकम्मल नहीं कर सकते कि वजूद मुकद्दस जनाब खदीजतुल कुबरा वाहिद वजूद है कि हर वही के नज़ूल के साथ 23 जब भी रसूलुल्लाह के पास जिब्राइल आते तो जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए सलाम अर्ज़ करते और कहते मेरी तरफ़ से और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की बारगाह में सलाम। ये सलाम मुल्क अजीम की बशारत के साथ था, उन कुर्बानियों का जवाब था जिन सख्तियों को सहते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन वल्लाहु अलीम बज़ात सदूर जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा को देख रहे थे। आइए आज के दिन
खुदा के फ़ख्र और सलाम भेजने पर, मुल्क अज़ीम की बशारत देने पर जनाब खदीजत, और वो मुल्क अज़ीम की बशारत खदीजत कुबरा सल्लल्लाहु अलैहा का मरजियत और मरजियत उम्मीयत है पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए। उसको पहचानें, उसका एहसास करें और उनके आज के दिन के साथ अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इमाम की बारगाह में तस्लियत और ताज़ियत पेश करते हुए आप सब की खिदमत में एक दफ़ा फिर शुक्रगुजार हूँ कि आपने इमाम रऊफ़ के सामने ये आजिज़ तालिब इल्म को मौका दिया सैयदा सैयदत मौलाना खदीजत कुबरा सल्लल्लाहु अलैहा की ज़ात गिरामी के बारे में चंद हरूफ जो है वो अर्ज़ कर सकूँ। मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, दुआ में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये थी मोहतरमा उम्मे फरवा नकवी साहिबा जो अपने ख्यालात का इजहार फरमा रही थी। हम शुक्रगुजार हैं उम्मे फरवा साहिबा के, बारगाह इमाम रज़ा अलैहि सलाम में दुआ गो हैं आपके लिए, और शुक्रिया अदा करते हैं उर्दू टीम की तरफ से आपका कि आपने वक्त दिया और हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बनी। इसी के साथ अपने मेज़बान शम्स जाफरी को हरम इमाम रज़ा अलैहि सलाम से इजाज़त दीजिए, हमारी उर्दू टीम को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह आइंदा दोबारा फिर किसी प्रोग्राम को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।